अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का पैगाम सबसे अफजल नेकी। सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि ए अल्लाह के रसूल, मुझे कोई नसीहत कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी तुम कोई बुराई करो तो इसके पीछे नेकी लगा दिया करो, वो इस बुराई को मिटा देगी। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ला इलाहा इल्लल्लाहु बेनेकी है? आपने फरमाया, ये अफजल तरीन नेकी है। जज़ाकल्लाहु खैरा।